चारुवाक बोले। एपिक पोएम रिटन बाय मदन मोहन तरुण, रेड बाय मदन मोहन तरुण। पार्ट थ्री, एक और मारक षड्यंत्र की गरिमापूर्ण विजय। थोड़ी देर विष्णु बैठे रहे, चिंतातुर, व्यग्र, व्यथित, उदास, फिर धीरे धीरे आगे बढ़े, क्रीड़ादत्त देवों के बीच खड़े रहे, अपना हाथ ऊपर उठा, चिंतित किंतु आश्वस्त स्वर में सबों को संबोधित करते हुए, कहा देवता ने, सुने महाबली देव दानव, सुने, कल प्रातः काल मंथन शुरू होगा, वर्तमान का मंथन और भी उज्जवल भविष्य के लिए। फिर जरा सोचते हुए कहा सौम्य वपु विष्णु ने, सूर्य से भी दबल धबल बलशाली देवगण वासुकी के शीर्षोन्नत मुख भाग में खड़े होंगे, दानव दल दुम की ओर से मथेगा सागर। इधर देवताओं के होठों पर धुली स्मृति, उत्तान हुई गौरव से ग्रीवा, उधर रक्त अंकित हुए दानवों के अपमानित अक्षिपटल, होंठ वक्र, नसें तनी और तड़प उठी, वाणी उत्तेजना से भरी हुई, दुम की ओर दानव, दुम की ओर दानव, दुम की ओर दानव। तभी विष्णु ने अपने विशाल बाहुओं को समित करते हुए जनसागर और भी मिठास घोलते हुए अपनी अमृत तुल्य वाणी में घोषित किया, अच्छा अच्छा, पूंछ की ओर रहें देवता और वासुकी के मुख भाग को धन्य करें दानवगण। और फिर चारों ओर गूंज उठी, गगन को निनादित करती, समस्त दिशाओं में गूंजती विष्णु की जय जयकार, यानी एक और मारक षड्यंत्र की गरिमापूर्ण विजय। फिर शुरू हो गया उत्सव, दमदमाने लगे नगाड़े, थिरकने लगी देवियां और देवदासियों की खुली आमंत्रण देती जंघाएं, नशे में मत्त, चमकती आंखें, तने तने प्यास से धधकते होंठ, मन को मथते उत्थान, थलबलाते वक्ष। देवता सिर्फ इतना ही जानते हैं, विजय और विजय, चाहे छल से, बल से, वैभव से, औरत से, अग्नि से, पानी से, मान से, अपमान से, झुककर पाताल से भी नीचे, उठकर आकाश से भी ऊपर, मारण से, मोहन से, उच्चाटन से, दधीचि की हड्डियां काटकर या अहल्या को भोग कर, स्वयं को अमरता और दूसरों को प्रदान कर नशे की लत, जैसे भी हो सके रावण नहीं तो राम बनकर, कंस नहीं तो कृष्ण बनकर, जीतो और जीतो और जीतो, सिंहासन पर बने रहो, यही रहा है देवताओं का जीवन सूत्र, आदर्श वाक्य, क्योंकि विजय ही वीरता है, सिंहासन ही प्रतिभा है, राज दंड ही आदर्श है, और पूजा पाना झुके मस्तकों से सनातन अधिकार है देवताओं का। समुद्र मंथन के इस महायज्ञ में जब वासुकी अपनी कुंडली समेट रहा था, चक्रवत घूमने को तैयार था महाकार मंदराचल, सांसे रोके प्रतीक्षित था महासागर, स्थिर थी पृथ्वी संभाले हुए अपना केंद्र, सूर्य उड़ान भरता खोलने लगा था अपने विराट पंख, विष्णु चुप थे, भीतर ही भीतर बुना जा रहा था भविष्य, दैवी लालसाओं का
अनंत वैभव विलास वांछाओं का।